तंगनंगला टॉप। स्नोफॉल है भाई। बढ़िया प्लेस। सारे रोड पे। रिस्की है थोड़ा। रिस्की तो है ही। ये देखिए ना यार, देख कैसे घूमती है गाड़ी। और इस टाइम में इधर टेम्परेचर है भाई कितना आना, -8-9 ज़्यादा होगा। है। ज़्यादा इधर होगा। देख फोन में 13-14 होगा, -13 डिग्री सेल्सियस। और ये स्नोफॉल भी ताजी ताजी है।